अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे और अच्छी सेहत के साथ होंगे। क्या आपको भी उठते बैठते चलते नमाज पढ़ते घुटने या टखनों के जॉइंट से आवाज़ आती है? तो आज मैं कायरोप्रैक्टर असद मिर्ज़ा आपको इस वीडियो में बताऊंगा ये जो क्रैकिंग साउंड आपके नी या एंकल से क्यों आती है और इसके क्या नुकसानात हो सकते हैं और आप लोगों के क्या मिसकंसेप्शंस हैं इस क्रैकिंग साउंड को लेकर। तो आइए इस वीडियो में आपको बताते हैं ये जो नी जॉइंट या टखनों से साउंड आना हम डे टू डे लाइफ में बहुत कॉमनली देखते हैं। ये नी जॉइंट क्रैकिंग और साउंड होती क्या है? हमारा जो जॉइंट है वो एक कैप्सूल से अटैच होता है और वो कैप्सूल से कवर्ड होता है। वो कैप्सूल में स्नाइवल फ्लूइड होता है, उस फ्लूइड में स्पेसेस होती हैं, वो गैस फिल्ड स्पेसेस होते हैं जिसमें नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड होती है। तो जब भी हमारे घुटने या एंकल के ऊपर कोई स्ट्रेच पड़ता है तो वो जो गैस बबल जॉइंट स्पेस में आ जाते हैं। तो जब वो गैस बबल ब्रस्ट करते हैं, फटते हैं, तो नी या एंकल में से क्रैकिंग साउंड आती है। तो अब क्वेश्चन ये बनता है क्या ये क्रैकिंग या पॉपिंग साउंड सेफ है? अब इसका सेफ होना या ना होना इस चीज पर डिपेंड करता है कि आपके घुटने या टखने कि जॉइंट से जो आवाज़ आ रही है या क्रैकिंग साउंड आती है वो एक तो पेनलेस होनी चाहिए, मतलब कि पेन फ्री होनी चाहिए, उसमें स्वेलिंग नहीं होनी चाहिए, उसमें रेडनेस नहीं होनी चाहिए, आपके नी या एंकल जॉइंट में से हीट ना निकल रही हो। तो व्यूअर्स अब आपको थोड़ा सा डिटेल में समझाते हैं नी जॉइंट पेन फ्री साउंड और पेनफुल साउंड के बारे में। तो नी साउंड को हम नी क्रेपिटस बोलते हैं। क्रेपिटस वो चीज़ होती है जिसमें आप लोग कहते हैं हमारे घुटनों से आवाज़ें आ रही हैं, पॉपिंग साउंड आ रही है या ग्राइंडिंग की साउंड आ रही है, या बहुत सारे लोग तो कहते हैं हमारे घुटनों से पटाखों की आवाज़ें आती हैं। तो ये आवाज़ें क्यों आती हैं और इसकी क्या रीज़न हो सकती है? तो इसको जानने के लिए इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। तो नी क्रेपिटस, क्रेपिटस मतलब आपके घुटनों से जो आवाज़ें आ रही हैं पटाखों वाली, तो उसकी रीजन क्या है? अब इसकी 3 रीजन हो सकती हैं। तो व्यूअर्स चलते हैं अपने पहले रीजन की तरफ। तो एक तो होता है बोन टू बोन, यानी जो हमारा फीमर है और ये जो टिबिया है, ये जो 2 बोन्स होती हैं, इसके बीच में ज्वाइंट स्पेस कम हो जाती है ऑस्टियोआर्थराइटिस में। तो बोन टू बोन जब वो टकराने लगती हैं, कार्टिलेज खराब हो गई है तो बोन क्या करेगी? मेनिस्कस खराब हो गया है तो उस वजह से बोन में जो गैप है वो दोनों में कम हो जाता है और वो टकराने लगती हैं, तो उस वजह से आवाज आती है। अपने सेकंड रीजन की तरफ, हमारा जो पटेला होता है जिसको आप चपनी बोलते हैं, वो पीछे से ग्राइंडिंग करता है। तो जब भी आप नी को फोल्ड करके खोलते हैं या नी को बेंड करते हैं या सीढ़ियां चढ़ते हैं या उतरते हैं या नमाज पढ़ते हुए, तो हमारा जो पटेला है वो अपने ग्रूव में पीछे इस तरह से ग्लाइड करता है। तो जब भी पटेला फिमरोल सिंड्रोम होता है तो वो जो ग्राइंडिंग है वो खराब हो जाती है। तो जो उसने ग्लाइड सीधा करना होता है वो कभी इस तरफ वो करता है और कभी इस तरफ वो करता है। तो जब बोनी मार्जिन आपस में टकराने लगते हैं तो ग्राइंडिंग की आवाज आती है। ऐसा लगता है कि क्रिक क्रिक करके बीच में से कुछ निकल रहा है, और कईयों को तो ऐसे लगता है जैसे बीच में कुछ चल रहा है। और कई बार क्या होता है, नी बकलिंग करता है, पटाखे की आवाज के साथ साथ नी बकलिंग करता है, तो इसको बोलते हैं क्रेपिटस। तो व्यूअर्स चलते हैं अपनी थर्ड रीजन की तरफ। तो थर्ड रीजन होती है हमारा लेगामेंट जो है वो इतना लूज हो जाता है, इतना वीक हो जाता है कि जब भी हम अपना बॉडी वेट डालते हैं चलते चलते तो घुटनों में से ची ची करके आवाज आती है, जैसे कि डोर में से आती है। जब भी हम घर का कोई पुराना डोर खोलते हैं या बंद करते हैं तो उस तरह की आवाज आती है, जैसे बीच में से कोई चीज फंस रही है। तो व्यूअर्स ये 3 रीजन होती हैं क्रेपिटस की। तो क्रेपिटस का आपको पता लग गया, जो पटाखे की आवाज आ रही है तो उसको क्रेपिटस बोलते हैं। अब ये पॉपिंग साउंड भी हो सकती है या ग्राइंडिंग साउंड भी हो सकती है या किसी और तरह की भी साउंड आप लोगों को लग सकती है। तो अब कौन से लोगों को डरना चाहिए पटाखे की आवाज से? कई लोग बहुत ज्यादा घबरा जाते हैं कि हमारे नी से बहुत ज्यादा आवाजें आ रही हैं, क्रिक क्रिक करके आवाज आ रही है, इससे वो बहुत ज्यादा घबरा जाते हैं। तो नॉर्मल जो क्रेपिटस होता है उससे हमें घबराने की जरूरत नहीं है। अगर आपका क्रेपिटस पेनफुल है, यानी कि जब भी पटाखा बज रहा है नी में से या आवाज आ रही है नी में से और साथ में पेन भी आ रही है, तो फिर घबराने की जरूरत है। या रेडनेस है या स्वेलिंग हुई पड़ी है उसके अराउंड,
या जब भी आप नी को खोल रहे हैं या बेंड कर रहे हैं तो तब क्रिक क्रिक की आवाज आ रही है और साथ में पेन भी हो रही है, तो समझ लीजिए प्रॉब्लमेटिक है। अब अगर बाई चांस कभी कभी किसी दिन आपको आवाज आ रही है नी को फोल्ड करते हुए, खोलते हुए या चलते हुए या नमाज पढ़ते हुए और वो पेन फ्री है, तो घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं। जैसा कि मैंने आपको शुरू में बताया था कि ये जो बबल्स होते हैं हमारे नाइट्रोजन ऑक्साइड के हमारे स्नेवल फ्लूइड में, तो जब वो फटता है जॉइंट के बीच में से आवाज़ आती है, तो जब वो जॉइंट के बीच में से स्पेस क्रिएट हो जाती है तो वो बबल बन जाता है। तो जब वो बबल निकल जाता है तो उसकी एक आवाज़ आती है, तो इसलिए उससे घबराने की ज़रूरत नहीं क्योंकि वो पेन फ्री होता है। अब नी जॉइंट में से पेनफुल साउंड आ रही है और साथ में आपकी एज 50 प्लस है, तो इसकी रीज़न हो सकती है हमारा बोन टू बोन, वो ऑस्टियोआर्थराइटिस हो सकता है। तो ऑस्टियोआर्थराइटिस में हमें क्रेपिटस को रोकने के लिए क्या करना चाहिए? इसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है हमारे मसल्स की स्ट्रेंथनिंग, क्योंकि जितना आपका मसल स्ट्रांग होगा उतना हमारे जॉइंट पे स्ट्रेस कम आएगा। जॉइंट पे स्ट्रेस कम आएगा तो बोन टू बोन जो फ्रिक्शन है वो कम होगी। और इस तरह से किसी की एज 50 से कम है, 30s या 40s में है, तो उनको पटेला फेमोरल सिंड्रोम होने का बहुत ज़्यादा चांस रहता है। या वो लोग जो बहुत ज़्यादा साइकिलिंग करते हैं उनको भी बहुत ज़्यादा खतरा रहता है, क्योंकि उनकी जो ग्लाइडिंग है वो पटेला की वजह से आवाज़ आएगी। अब इस तरह से आप लोग नोट भी कर सकते हैं अपने घर में बैठे कि आपने इस तरह से बैठ जाना है, अपने पटेला के राउंड इस तरह से हाथ रख लेना है और आपने अपना थंब और एक इंडेक्स फिंगर इस तरह से दोनों पटेला पे रख लेनी है। अब मान लीजिए कि आपके राइट नी से आवाज़ आ रही है, तो आप अपने राइट नी को इस तरह से उठाइए और अब आप पटेला की मूवमेंट देखिए कि आपका पटेला एक तरफ को जाएगा और साथ में साउंड करेगा, और ये साउंड आपके हाथों में आपको फील होगी जब भी आपका पटेला मूव करेगा। इस तरह से उसकी जो ग्लाइडिंग है वो ख़राब हो रही है और साथ में साउंड भी आ रही है और ये साउंड पेनफुल है, तो फ़ौरन इसका ट्रीटमेंट स्टार्ट करवाना चाहिए। आप लोग टाइम पे अपना ट्रीटमेंट करवाते हैं तो काफ़ी हद तक अपने क्रेपिटस को ठीक कर सकते हैं। और अगर पेनफुल नहीं है क्रेपिटस तो घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं, क्योंकि वो नॉर्मल आवाज़ है। और अगर पटेला से आ रही है तो इमीडिएटली अपना ट्रीटमेंट शुरू करवाइए। एक और इम्पॉर्टेंट बात, अपना विटामिन डी एंड कैल्शियम अपनी डेली रूटीन में ज़रूर खाइए। इससे हमारे जॉइंट्स एंड बोन स्ट्रांग होते हैं और जॉइंट पे स्ट्रेस कम डलता है। तो व्यूअर्स, अब जिन जिन लोगों को भी ये प्रॉब्लम्स आ चुकी हैं, तो हम कायरोप्रैक्टिक ट्रीटमेंट से आपकी जॉइंट प्रॉब्लम्स को ट्रीट करते हैं और एक प्रॉपर प्लान ऑफ ट्रीटमेंट देते हैं, जिसमें आपको बताते हैं कि आपने कैसे उठना है, बैठना है, सोना है, किन किन चीज़ों का ख्याल रखना है। तो आप लोगों में से जिन जिन को भी ये प्रॉब्लम्स आ चुके हैं, नीचे दिए गए नंबर्स पे मुझसे अपनी अपॉइंटमेंट बुक करा सकते हैं या मेरे क्लिनिक विज़िट कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आप सबको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अब तक के लिए कायरोप्रैक्टर असद मिर्ज़ा को इजाज़त दीजिए। अपना ख़ास ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।